कितना उदास लग रहा है, मन कर रहा है इसे झप्पी दे दूं। होश में आओ, फिर से ये मत सोचो। ये लो खाओ। कितना स्वीट है, मेरे दिल में कुछ हो रहा है। होश में आओ, फिर से मत सोचो ऐसा। जरा ये देखो। पूरा साफ कर दिया। जब कोई चिकन की हड्डियां देखे तो पता ही नहीं चलना चाहिए कि प्लेन था या मसालेदार, है ना? मुझे ये लाइंस क्यों पसंद आ रही है? मुझे तो जीएम जैसे लोग बिल्कुल नहीं पसंद, बिल्कुल भी नहीं पसंद। ओह, कितना क्यूट लग रहा है। नहीं, प्यार में नहीं गिरना है।